चलो मैं आपको समझाती हूँ। वह चिड़िया जो एक चिड़िया, जैसे बच्चों आपके फीचर्स होते हैं, आपको बहुत अच्छा लगता है अपने फीचर्स दूसरों के साथ शेयर करने में। सपोजिंगली मैं समझो आपकी फ्रेंड हूँ, वैसे तो हूँ, मैं आपको पढ़ाती हूँ। अब मैं आपसे बोल रही हूँ मुझे पढ़ाना बहुत पसंद है, डांस करना बहुत पसंद है, म्यूज़िक गाना बहुत पसंद है, तो वो मेरे फीचर्स हैं, मेरे अंदर की फीचर्स, मेरा टैलेंट है। तो वैसी एक चिड़िया है जिसके वो अपने फीचर्स हमारे साथ शेयर करती है। तो देखते हैं वो क्या हमारे साथ शेयर कर रही है। वह चिड़िया जो चोंच मारकर, वो एक चिड़िया है जो चोंच मारकर दूध भरी जूंडी के दाने, हम जो बाजरे वगैरह होते हैं, जैसे आप पिज़्ज़ा वगैरह रस से खा लेते हो, रुचि से आनंद से खा लेते हो, वैसी वो चिड़िया चावल और पानी रस से, नहीं चावल नहीं, आई एम रियली सॉरी, रस से खा लेती है, वो आनंद से खा लेती है, मज़े से खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ। अब वो बोल रही है मैं छोटी संतोषी प्यारी सी चिड़िया हूँ। संतोषी का मतलब प्यारी, नीले पंखों वाली मैं हूँ, मैं नीले पंखों वाली हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। अब वो बोल रही है मुझे अन्न से बहुत प्यार है। अन्न होता है अनाज, बाजरे बोलते हैं उसको। वह चिड़िया जो कंठ खोल कर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वह छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। अब वो बोल रही है वह चिड़िया जो, वो चिड़िया कंठ खोल कर, गला खोल कर, जैसे अगर आप किसी भी सिंगर डांस म्यूज़िक कंपटीशन में जाते हो तो आप अपने जजेस के लिए गला खोल कर अच्छे से गाते हो, रस से गाते हो, आनंद से गाते हो, वैसे वो बूढ़े वन बाबा के लिए कंठ खोल कर, गला खोल कर बहुत अच्छे से गा रही है। फिर रस उड़ेल कर गाती है, वो रस से गाती है जैसे आप गाते हो अपने जजेस के लिए। वह छोटी मुँह बोली चिड़िया, वो छोटी सी है, प्यारी सी है, इतना बोलती है वो चिड़िया, नीले पंखों वाली मैं हूँ। अब वो वापस बोल रही है मैं नीले पंखों वाली हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। देखो ऊपर पहले क्या था, अन्न से बहुत, दूसरा है विजन से बहुत। नेक्स्ट पैरा पे चलते हैं। ये पैरा समझ आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और शेयर करना, लाइक करना मत भूलना। और ये हमारा एनसीईआरटी का चैप्टर, अगर आपके भी एग्ज़ाम्स वगैरह स्टार्ट हो रहे हैं तो आप इन्हें लर्न कर सकते हो। मेरा चैनल स्पेशली उसके लिए ही बना है। चलिए नेक्स्ट पैरा पे चलते हैं। अच्छा, विजन का मतलब होता है एक सुनसान जगह। ठीक है, मैं आपको बताना भूल गई थी, सॉरी।